तो गाइस नोबिता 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 आपने इतना कमेंट किया कि नोबिता मुझे ड्रॉ करना ही पड़ गया। गाइस मुझे इसी बात का डर था कहीं आप कमेंट में नोबिता ना लिख दे। और गाइस आपने वही किया जिस बात का मुझे डर था, लेकिन कोई बात नहीं गाइस, आप जो ड्रॉ करने बोलोगे उसे मैं करने का पूरा कोशिश करूंगा। और गाइस मुझे इस नोबिता का आउटलाइन ड्रॉ करने में बहुत मेहनत लगाई क्योंकि मार्कर बार बार फिसल जाता था। गाइस मैं सच बताऊं तो मुझे सिर्फ आउटलाइन ड्रॉ करने में 45 मिनट लगे हैं, लेकिन गाइस आप खुद देखो वीडियो पे लाइक कितने कम है। तो प्लीज गाइस आप लाइक कर दो ना। तो गाइस आप पहली बार हमारे इस वीडियो को देख रहे हो तो गाइस मैं आपको बता दूं कि हमारा चैनल काफी ज्यादा डाउन चल रहा है, इसलिए गाइस मैं आपसे लाइक मांग रहा हूं ताकि हमारा चैनल जल्दी से ग्रो हो जाए। और गाइस मैं आपको सबसे पहले थैंक यू सो मच कहूंगा क्योंकि गाइस मैंने आपको कल की वीडियो में बोला था कि गाइस हमारा चैनल अभी काफी ज्यादा डाउन चल रहा है, तो प्लीज आप सपोर्ट करो। और गाइस उस वीडियो में मैंने आपसे बस लाइक मांगा था, लेकिन गाइस आप लोगों ने सब्सक्राइब भी कर लिया। तो गाइस अब हमारा नोबिता बन चुका है। कैसा लगा गाइस कमेंट में बताना। और गाइस अगर इस वीडियो पे 500 लाइक आते हैं तो आप जो बोलोगे वही ड्रॉ करूंगा। और गाइस आपको थैंक यू सो मच, कल की वीडियो में इतना